हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल जी इलाज। गाइस, आज हम आपको बताएंगे खांसी जुकाम सर्दी से छुटकारा पाने के उपाय। पुराने समय से ही काली मिर्च और शहद का सर्दी खांसी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। ये सर्दी खांसी के लिए काफी कारगर मानी जाते हैं। काली मिर्च शहद के साथ मिलाकर एक औषधि की तरह काम करती है और काली मिर्च पाउडर को एक चम्मच शहद के साथ खाने से आपको खांसी और सर्दी जुकाम से छुटकारा मिल सकता है। इस समय सबसे ज्यादा ध्यान इम्यूनिटी को बढ़ाने पर दिया जा रहा है। ऐसे में ये दोनों आपके इम्यून सिस्टम के लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकते हैं। आप मजबूत इम्यून सिस्टम पाने के लिए काली मिर्च को शहद के पानी में मिलाकर भी सेवन कर सकते हैं, या फिर आप एक चम्मच शहद में एक चुटकी काली मिर्च पाउडर को मिलाकर सेवन करने से भी इम्यूनिटी को बढ़ावा दिया जा सकता है। डायबिटीज रोगियों के लिए भी शहद और काली मिर्च पाउडर काफी लाभकारी होता है। ऐसे में अगर ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करना है तो आप काली मिर्च और शहद के मिश्रण का सेवन कर सकते हैं। ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने का सबसे ज्यादा फायदा डायबिटीज के खतरे को कम करने के लिए किया जा सकता है। शहद और अदरक के लाभ अपनी अपनी जगह बेहतरीन है। इसका इस्तेमाल आपको स्वास्थ्य संबंधी फायदे देगा और इन दोनों के इस्तेमाल के लिए आप एक चम्मच अदरक का जूस लें। अदरक के जूस में एक चम्मच शहद और एक चुटकी काली मिर्च मिला लें। इसका सेवन करने से आपको गले के हर इन्फेक्शन से राहत देगा। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, जिसकी वजह से ये हमें कई तरह से फायदा पहुंचाते हैं। अदरक, काली मिर्च और शहद का मिश्रण एक बहुत ही अच्छा एक्सपेक्टोरेंट होता है जो कफ, सर्दी और नाक के बहने में आराम देता है। एक चम्मच शहद में अदरक का रस 3-4 काली मिर्च पीस कर मिलाएं और सुबह शाम चाटें। इससे जुकाम और कफ की समस्या में आराम मिलेगा। ध्यान रहे, नाक से अगर आपको खून आता है, पेट या पेशाब में जलन होती है, या कोई प्रेग्नेंट लेडी है या 2 साल से एक छोटा बच्चा है तो इसके प्रयोग से बचें, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है। आयुर्वेद में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए अदरक और शहद की चटनी फायदेमंद मानी जाती है। इस चटनी को खाने से आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है। इससे आपका पाचन तंत्र सही से काम करता है और आप कई बीमारियों से बचे रह सकते हैं। खांसी और जुकाम के साथ साथ फ्लू, वायरल या प्रदूषण के कारण होने वाली गले की खराश का इलाज होता है। इसके अलावा आप जो अदरक और दालचीनी इलायची वाली चाय होती है ना, उसमें भी काली मिर्च डालकर ठंड में होने वाले मौसमी समस्याओं से खुद का बचाव कर सकते हैं। रिसर्च के मुताबिक सेहत के लिए काली मिर्च काफी फायदेमंद है। नियमित इसके इस्तेमाल से आप कई गंभीर बीमारियों के खतरे को भी कम कर सकते हैं। कोरोना के संक्रमण से बचने के लिए काली मिर्च का लोग अधिक इस्तेमाल कर रहे हैं। इससे आप अपनी इम्यूनिटी को मजबूत भी कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब आवर चैनल।